जिले के पीपलू कस्बे में खांसी जुकाम से 10 दिनों में 2 युवकों की मौत के बाद चिकित्सा विभाग जागा है। विभाग ने टीम बनाकर 57 घरों में डोर टू डोर सर्वे किया। इसमें खांसी जुकाम के 33 मरीज और बुखार के 3 मरीज पाए गए। टीम ने उन्हें मौके पर ही परामर्श देकर उपचार किया और जांच के लिए ब्लड सैंपल भेज दिया। सर्वे में सामान्य खांसी जुकाम की ए कैटेगरी में 26 और बी कैटेगरी में 7 मरीज पाए गए। चिकित्सा टीम ने बताया कि जयपुर में निजी चिकित्सालय में करीब 5 दिन तक भर्ती के बाद 28 दिसंबर को महेश सोनी की मौत हो गई थी। इसकी वजह इन्फ्लुएंजा ए निमोनिया पाया गया। मरीज में स्वाइन फ्लू की पुष्टि नहीं हो पाई थी।